हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज अजय मेरे देखिए यहाँ पे लगाया है एसी, तो आज उसका कनेक्शन कर रहा है। और यहाँ पे गांव का मेरा भाई है फुटवा, यहाँ पे देखिए गाइस वायरिंग कर रहा है। एमसीबी वगैरह नहीं लगाया था, कल इंस्टॉल करके कल ही गया था सारे टेक्नीशियन सब। और ये फटा को देखिए यहाँ पे खुश है, बहुत खुश है ना। हाँ, तो यहाँ पे लगाया है, इंस्टॉल हो चुका है, सिर्फ वायर का कनेक्शन किया जा रहा है अभी। तो गाइस आपको दिखाते हैं, बाहर का आउटडोर दिखाएंगे, अंदर का इंडोर आपको दिखा रहा है, देखिए। और 1.5 टन का एसी सैमसंग का है, कल ही इसको लेके आया हुआ है और कल सेट किया था। और इसको देखिए गाइस, तो गाइस फाटा बहुत खुश है, देखिए यहाँ पे इसका एसी लग रहा है रूम पे। और ये देखिए यहाँ पे एसी है। तो गाइस आपको हम बाहर का आउटडोर भी दिखा रहे हैं, चलिए दिखाते हैं आपको। और ये देखिए यहाँ पे आउटडोर लगा है। और यहाँ पे मम्मी और मधु को देखिए साग रही है, साग का सब्जी होगा आज। यहाँ पे देखिए अजय को यहाँ पे काम कर रहा है। और गाइस ये एक डोर है और ये स्टेबलाइजर है। और यहाँ पे बोर्ड लगाया जा रहा है, देखिए इसका कनेक्शन के लिए। ऑन करल ऑन करावा ट्रिप भे गेले। तो फाइनली गाइस सारा सेटअप हो चुका है। अब इसको सेट करने के आगे कनेक्शन दिया जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे एमसीबी भी लग गया है, यहाँ पे स्टेबलाइजर लग गया है, सीबी कनेक्शन और पीछे वेंटिलेशन था उसको बंद करना पड़ा, जिसकी वजह से वहाँ पे कार्टून देना पड़ा है। देखिए यहाँ पे कनेक्शन मिल गया है, वायरिंग में लाइन आ गया है। अभी इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे ठंडा होगा। तो गाइस मस्त अभी ठंडा हवा आ रहा है धीरे धीरे। अभी इंस्टॉलेशन पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, 95%, 96 ठंडा हवा आना स्टार्ट हो गया है। और इधर भी वेंटिलेशन है, इसको भी बंद किया जा रहा है। फाइनली गाइस जैसे इंस्टॉल हो गया, गाइस लाइक करे, कमेंट करे, शेयर करे। बोलो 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 बोलो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, और चैनल में सर नए हैं तो सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो। हाँ, तो मिलते हैं आपको नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।